और ना कहीं ना किसी जिनस आदि धर थी ना ଆମେ ଦୋକାନ ବେପାର କରୁଛୁ ତମ ପାଖରେ ଠକି କରିଦେବି ଆମ ଘରେ ଠକି ଦେବେ ସେ କମର ତ मतलब बैठा टच ହେଇଯିବ तो पूरा दिखाओ मेरे को, उसमें क्या प्रॉब्लम है? तेरे को भी दिखाना है। तो ଭଲ ଅଛି ମୋ ଖରାପ ଅଛି ମୋ ଦେଖ ଏଟା ତ ଭାଇ ଟच ହବ କତ ଟच ହବ इसको तो पूरा एडिट कर लेगा तू। हाँ फास्ट ये चार्जर है, साथ में केबल मिलता है और इसका पिन मिलता है, पिन क्या पिन बोलता है? एयरकट को दिया एयर कट इसमें नहीं आता। किसी में नहीं आता अभी ये मोबाइल दिखाता हूँ, मोबाइल तो लुक तो बहुत अच्छा है भाई, बहुत मस्त है, देखो कलर भी बहुत मस्त है इसका। अभी ऑन करता हूँ लेकिन ये कैमरा का सिम पकड़ दो हैं नहीं सिम पकड़ दो जरा ये अपन बोला वो तो चला जाएगा ना, उड़ा देगा ना। किसका? ये क्या बोला तुम? अपन बात किए वो। हाँ सब एडिट में चला गया। हाँ ठीक है। एटा एडिटिंग करियो बनी की ये वीडियो एडिटिंग करियो बनी परे सब करिए। ये एडिटिंग करके यूट्यूब में डालेगा कि ये फोन ऐसा ऐसा आता है। एडिटिंग करके बाद में डालिएगा ना चार्जर नेक्स्ट हो रहा, नेक्स्ट इट नहीं पढ़ मोर कोई दिस सदा करेंगे इट मोबाइल नहीं पढ़ जैसे वो वाईफाई ऑन करके मारी जा रही है ले जाएगी हां दे मोबाइल 7% चार्जेस ईयरली एमआई का चाहिए, पक्का ओरिजिनल कंपनी का चाहिए। हाँ देखता हूँ। थोड़ा मोबाइल बने ऑन हो रहा, नया मोबाइल थोड़ा टाइम लग रहा। मोबाइल बने पे दूसरे मन अच्छी रिटर्न नहीं पड़ेगी मैंने खोलले पण हे रिपेयर नहीं पड़ेगी तो भाई देखा से ऊपर लुकिंग तो बहुत अच्छा बनाया। सेठी दे जी बाजी होई नहीं क्लाच ऊपर तो जल्दी बाजी होई कवर पहले बाजी से कवर लुकिंग तो बहुत मस्त बनाया यार। से कवर पके हो नहीं जो खेले धरी भल ना गळे जो किछ हो नहीं कर पके तो उठे हां ये कवर पके दें क्लिप कवर मेरा कवर दे दो से सेल कर दे डाल जो ऑफिशियल जब ना ये करिए वाली उड़ी पड़ेगी उसमें कम वगैरह नहीं होगा ना, कंपनी का ना इसलिए कम हो जाएगा। मुझे जगह आसला के कम हे था बहुत ये वही तो जिगणी यही सब पिला तो कितने बुझेला हमको नाम पड़ेगी ये तो जाओ मतलब बहुत बुझेला हमको ना देखा कैमरा तो बहुत मस्त है यार। प्रश्न होता है ये मोबाइल पाए ना फोटो ले देखो कैमरा भी बहुत मस्त है। वो सेट करा स्वार को ले जाए बस सिम थोड़ा आउट पड़ेगा और सिम का लुकिंग बहुत अच्छा है। तो फिंगर तो से राइट साइड दीजिए सेंसर हाँ ये फिंगर है, इधर से दिया है फिंगर। सीधा पकड़ो दूसरा मोबाइल में बैक साइड में आता है, ये साइड में आता है इसका। हां ये टेस्ट है हाँ ठीक है